राम राम दोस्तों, मैं राजेंद्र रावत। आज मैं इस वीडियो में गोट फार्म के बारे में बताऊंगा, जिसका नाम है मदनी गोट फार्म, जो राजस्थान के अजमेर जिले में पुष्क से 5 किलोमीटर दूरी पर डूंगरे गांव में स्थित है। और इस गोट फार्म के अंदर सभी तरह के बकरे और बकरियां और हर तरह की नस्ल की बकरियां मिल जाएगी आपको। जिस भाई को भी बकरियां चाहिए, जो हमारे वीडियो के अंदर डिस्क्रिप्शन में नंबर मिल जाएंगे आपको, वहाँ से आप कांटेक्ट कर सकते हो और बात कर सकते हो। नमस्कार सर। हाँ जी नमस्कार सर। क्या नाम है सर आपका? मेरा नाम आलम है सर। ये गोट फार्म किस नाम से चलता है? मदनी गोट फार्म। मदनी गोट फार्म। कौन कौन से बकरे और बकरियां रखते हो आप? कौन कौन सी नस्ल है आपके पास? वैरायटी है, गुजरी नस्ल है, सिरोही है, तोतापुरी है, बिट्टल है, सोजत है, कोटा है, बरबरी भी आती है और कोटाली है। सारी नस्लें जैसे भी मतलब जो भी नस्ल हैं वो हम मंगा कर भी देते हैं, हमारे पास अवेलेबल। सर कौन कौन सी नस्ल के बकरे रखते हो? अभी जैसे हमारे पास देखो, ये सोजत है, वो सिरोही है, वो गुजरी है, और भी कई सारे मतलब जो बकरे होते हैं, बिट्टल तोतापुरी सारे होते हैं हमारे पास। अभी प्रेजेंट में नहीं है, अभी यही है हमारे पास सोजत, सिरोही, गुजरी नस्ल। या जैसे कोई ऑर्डर देता है तो हम मंगवा के भी दे देते हैं, ले लेते भी है, देते भी है। सब मिलता है हमारे पास। और इनको क्या क्या खिलाते हो आप? इनको जैसे ये हरी पत्ती है, हमारे राजस्थान में हरी पत्ती होती है, लौंग बोलते हैं हम इसको। और जो खिलाते हैं, जैसे हमारे पास ये जौ के गेहूँ है, देखो गेहूँ के जो खिलाते हैं हम, इससे बकरा जो है अच्छी तरह से फूलता फलता है। हाँ, ये गुजरी नस्ल की बकरी है सर। गुजरी नस्ल की बकरी है। और ये हर बार ये जो नस्ल ज्यादा होती है ना सर, ये 2 से 3 बच्चे लाती है। 2 से 3 बच्चे लाती है सर। और ये कम से कम 1.5-2 किलो दूध देती है एक टाइम का। चलो, ये कौन सी नस्ल वाले? ये सिरोही नस्ल है सर। इसकी अच्छी दूध होते हैं, जैसे मतलब ये कम से कम 2 किलो दूध दे देती है बकरी। 2 किलो दूध? 2 किलो दूध देती है सर एक टाइम का। अगर अच्छी खुराक दोगे आप इसको तो 2 से ज्यादा भी जो है हमारे यहाँ फार्म हाउस में 2.5 से 3 किलो दूध देने वाली सिरोही बकरियां हैं। ये कौन सी नस्ल है? गुजरी। हाँ। कितना क्या दूध होता है इसका? ठीक है, 2-2.5 किलो दूध जाता है साथ। 2-2.5 किलो? हाँ ठीक है सर। और बच्चा लाती है 2-3। चलो ठीक है। हाँ जी सर, आप छोटे बच्चे भी रखते हो क्या? हाँ बिल्कुल, छोटे बच्चे रखते हैं सर। हमारे पास बकरियां हैं जो यहीं ब्याती है, वो उनके बच्चे हैं। ये 10-15 बकरी ब्याह रखी है और 15 बकरी ब्याने वाली है सर। चलो निकालो बकरियां, निकालो यार।